सो गाइस ये रहा मेरा हेलमेट एंड ये है उस पे का माइक एंड अभी हमें इस माइक को इस फोम के अंदर ढालना है। एंड गाइस अभी यहाँ से वाला पैच स्टार्ट हो गया एकदम खाली खाली सा, तो यहाँ से आगे तक मैं अपनी स्कूटी की स्पीड अच्छी खासी मेंटेन करके चलूंगा 50-60, जिससे कि हमें पता चलेगा कि भाई विंडोज अभी भी आ रहा है या नहीं आ रहा और वॉइस की क्वालिटी कैसी आ रही है फर लगाने के बाद। ऑलराइट गाइस, अभी मैंने फोम अच्छे से सिल दिए। ये देखो, ये इसका वायर रहा एंड माइक इसके अंदर मैंने पूरे अच्छी तरीके से फिट करके और पूरा सिल दिया। ये देखो एंड अभी यहाँ से भी थोड़ा सा स्पीड में खींचता हूँ, फिर देखते भाई वॉइस वगैरह कैसी आ रही है। तो आज हम इस विंडोज की प्रॉब्लम को इस वाली वीडियो में सॉल्व करेंगे। हेलो गाइस, वेरी गुड मॉर्निंग। अभी टाइम है सुबह के 10:17 एंड आज की वीडियो का जो हमारा टाइटल होगा, जो हमारा टॉपिक होगा, वो होगा विंड नॉइज प्रॉब्लम इन मोटो व्लॉग्स। मोटो व्लॉग्स में विंड नॉइज कम कैसे करें। और भाई मोटो व्लॉग्स में आपकी वॉइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। वैसे तो मतलब व्लॉग्स में भी इंपॉर्टेंट होती है, बट मोटो व्लॉग्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है बिकॉज मोटो व्लॉग्स में जब हम अपनी स्कूटी को, अपनी बाइक को रोड पर ड्राइव करते हैं ना, तो भाई विंड नॉइज बहुत ज़्यादा आता है। तो इसीलिए भाई विंड नॉइज की प्रॉब्लम मतलब मोटो व्लॉग्स में बहुत ज़्यादा आती है। एंड मुझे पहले मोटो व्लॉग्स में विंड नॉइज का कोई भी इशू नहीं आता था बिकॉज मेरा जो माइक था ना, उसके बाहर से पहले फोम लगा हुआ था। मैं आपको अपना माइक दिखाता हूँ, एक सेकंड। तो ये तो मेरा पूरा सेटअप है हेलमेट पे लगा हुआ एंड ये मेरा माइक है। ये देखो, दिखाऊं भी कैसे, ये देखो, हाँ, तो ये मेरा माइक है, ठीक है। तो इसके बाहर से एक फोम चढ़ी रहती है जिस वजह से विंड नॉइज ना काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। बट मैंने इससे पहले वाले ब्लॉग में आपको बताया था कि वो जो फोम लगी हुई थी इसके बाहर से, वो कहीं घूम गई है। एंड फोम से क्या होता है कि पहले तो जो आपकी आवाज़ होती है ना, एंड जो मतलब डायरेक्टली माइक पे जाती है, वो बहुत ज़्यादा शार्प आती है। बट अगर फोम लगी होगी तो आपकी आवाज़ ना एकदम ऐसे मतलब क्लैरिफाई होकर चली जाती है। और दूसरा, विंड नॉइज नहीं आता है बिकॉज डायरेक्टली जो विंड होती है वो माइक पे टच नहीं होती है। सो आज हम इस विंड नॉइज की प्रॉब्लम को इस वाली वीडियो में सॉल्व करेंगे। एंड सॉल्व ऐसे बहुत सारे लोग ईजिली कर भी देते हैं। वो लोग क्या करते हैं कि मार्केट से यहाँ पे या फिर ऑनलाइन स्टोर से कोई फोम वगैरह ले लेते हैं एंड फिर माइक पे अटैच कर देते हैं। बट क्या होता है कि फोम ना एकदम परफेक्टली साइज के नहीं आते हैं। एंड फोम जो होता है वो वैसे तो नॉर्मली रहता है, मतलब 20-30 रुपये का अगर आप ऑफलाइन मार्केट में लो, और अगर आप ऑनलाइन स्टोर से लेना चाहो तो उसकी कॉस्ट पड़ती है 150 रुपये। और एक डेड कैट भी आता है, तो डेड कैट की कॉस्ट तो बहुत ज़्यादा हाई रहती है, 300 रुपये, 400 रुपये, उससे ज़्यादा के भी आते हैं अगर आप अच्छी ब्रांड का लो। एंड डेड कैट अगर आपने अपने माइक पे लगा दिया तो उसके बाद जो वॉइस की क्वालिटी हो जाएगी ना, वो एकदम टॉप नॉच की होती है। एंड अगर आप लोगों को नहीं पता कि डेड कैट वगैरह क्या होता है तो मैं यहाँ साइड में फोटो भी डाल दूंगा। वैसे तो जो लोग मतलब व्लॉग्स वगैरह करते हैं उन्हें तो पता होगा, बाकी टाइम वेस्ट वगैरह नहीं करते। और भाई मुझे फोम वगैरह मैंने 1-2 मार्केट में पूछा भी था, शॉप्स में पूछा था, कैमरा शॉप्स में पूछा था, तो मुझे वो नहीं मिली। एंड ऑनलाइन मैंने चेक किया था, भाई 4-5 दिन की डिलीवरी बता रहा था और इतनी छोटी सी फोम के वो 120-130 रुपये ले रहे थे। फिर मतलब मुझे वो वर्थ इट प्राइस नहीं लगा। तो जिस वजह से मैंने घर में कुछ जुगाड़ सोचा। और मैंने जुगाड़ क्या सोचा, ये देखो, ये समझ आ रहा है क्या है? ये देखो, ये आपको रबड़ दिख रहा होगा, बट जो इसके ऊपर ये फोम टाइप की लगी रहती है ना, तो भाई इससे हमें अपने माइक के बाहर का फोम बनाना है। बट ये थोड़ा छोटा सा है, देखो आप ये वाला भी ले सकते हो, बट मुझे भाई बाई चांस से ये वाला मिल गया, ये देखो। और ये आपको डिट्टो डेड कैट की तरह लग रहा होगा। और ये भाई रबड़ है, ठीक है, जो लड़कियां यूज़ करती है ना बालों में, तो ये वाला वो रबड़ है। तो ये देखो भाई, इससे हम अपना डेड कैट बनाएंगे। और मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मुझे ये वाला मिल जाएगा। एंड ये वाले जो रबड़ है ये आपको किसी भी कॉस्मेटिक की शॉप पे मिल जाएंगे। बाकी अभी हमें क्या करना है, इस वाले रबड़ को जो यहाँ पे ऊपर पे इसका ये पोर्शन है ना, ऐसा रबड़ टाइप का, तो इसे पहले मुझे काटना पड़ेगा यहाँ से कुछ इस तरीके से ब्लेड से। ओके, एक साइड तो कट गया, दूसरे साइड भी, ये देखो, तो इस टाइप से कट गया। बाकी यहाँ बीच में अभी यहाँ पे सिलाई वगैरह की है ना, तो मुझे इसको पहले पूरा काटना पड़ेगा। देन इसके अंदर हम माइक लगाएंगे। और मैं ये पहली बार ट्राई कर रहा हूँ, अगर वर्थ इट रहा तो फिर मतलब वैसे तो मुझे लगता है कि हो जाएगा, वॉइस वगैरह हमारी अच्छी आ जाएगी। बट पहले से ढंग से मुझे काटना पड़ेगा, देन उसके बाद ही देखते हैं अभी क्या होता है। सो ये देखो गाइस, अगर आप इस रबड़ को इस वाले फोम से निकाल दोगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। एंड इसके बीच में पहले से एक होल रहता है, बस मतलब ऐसे सिलाई की थी इस रबड़ के लिए। एंड इसके बीच में ना एकदम सॉफ्ट सा फोम है, जैसा डेड कैट वगैरह में रहता है ना, तो सेम मतलब भाई बाहर से अंदर से सेम ये डेड कैट की तरह लग रहा है। और इसकी कॉस्ट है 10 रुपये, और जो डेड कैट रहता है वो आपको पड़ता है 400-500 रुपये तक का। तो मतलब आप डिफरेंस लगा सकते हो सच में। बाकी अभी मैं इस रबड़ को अपने माइक पर अटैच करके आप लोगों को दिखाता हूँ। सो गाइस ये रहा मेरा हेलमेट एंड ये है उस पे का माइक एंड अभी हमें इस माइक को इस फोम के अंदर ढालना है। तो सबसे पहले आप इस फोम को ना, जो इसके अंदर ये वाइट वाला फोम है, इसके बीच में कैसा होल टाइप का कर देना थोड़ा सा, ठीक है। फिर उसके बाद इस माइक को इसके अंदर ढाल के कुछ इस तरीके से, फिर उसको ऐसा पूरा कवर टाइप का कर देना। एंड अभी मैं क्या सोच रहा हूँ कि अगर मैं इस पर टेपिंग वगैरह करूँगा तो ये कुछ दिन बाद निकल जाएगा। और टेपिंग में मुझे लगता है कि ये इस पर टेप बैठ भी नहीं पाएगी बिकॉज इस फोम पे ग्लू तो चिपक नहीं पाएगा। तो अभी मैं क्या सोच रहा हूँ कि इसको सुई धागे से सिल के पूरा कवर कर देता हूँ। बस आप लोग अगर सुई धागे से इसे सिलोगे तो भाई माइक पे छेद वेद मत कर देना, बस थोड़ा सा जगह छोड़ देना। और भाई मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छा सा बन जाएगा ये। बस अभी इसको टेस्ट करने हम पहले बाहर ले जाएंगे, उसके बाद ही हमें पता चलेगा भाई ये वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो अभी मैं सबसे पहले इसको सुई धागे से सिलता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ भाई कैसा लग रहा है ये।
ऑल राइट गाइस, अभी मैंने फोम अच्छे से सिल दिए। ये देखो, ये इसका वायर रहा एंड माइक इसके अंदर मैंने पूरे अच्छी तरीके से फिट करके और पूरा सिल दिया। ये देखो, अगर मैं अभी इसे खींचूंगा ना तो ये बाहर नहीं आने वाला। और अभी मुझे दिक्कत बस इस चीज़ की लग रही है, अभी मैंने माइक टेस्ट भी नहीं किया है और मैंने इतनी खतरनाक तरीके से सिल दिया है ना, मतलब इतना टाइट सिल दिया है पूरे चारों साइड से। अब अगर इसकी वॉइस वगैरह सही नहीं आई तो मुझे फिर से इस धागे को काटना पड़ेगा एंड जो इसके अंदर की व्हाइट वाली फोम है ना, तो उसे मैं फिर निकाल दूंगा। बिकॉज अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि आवाज़ वगैरह मुझे लग रहा है कि आएगी नहीं, मतलब विंडोज को तो पता नहीं, बस मेरी आवाज़ भी नहीं आएगी ऐसा फील हो रहा है। बिकॉज ये काफ़ी मोटा मोटा सा है ना और माइक इसके अंदर बिल्कुल ही अंदर है। और टेस्ट मैं घर पे नहीं कर सकता, घर पे मैंने टेस्ट किया था तो थोड़ा थोड़ा आवाज़ तो आ रही थी, बट मेन जो इसका टेस्ट होगा वो तो मैं जब मोटो व्लॉग करूंगा, रोड पे चलूंगा, बाहर से गाड़ियों की आवाज़ आएगी, विंड नॉइस आएगा, तब जाके पता चलेगा कि ये वर्थ इट है या नहीं है। अभी मैं इसको इसके अंदर फिट करता हूँ एक बार, उसके बाद दिखाता हूँ आपको। सो देखो गाइस, अभी मेरा पूरा सेटअप तैयार हो चुका है। जो इसकी वायर है ना वो तो मैं हमेशा पैडिंग के अंदर ही ढाल के रखता हूँ एंड ये माइक मैंने यहाँ पे अभी सेट कर दिया है, तो अभी ये हिलेगा विलेगा तो नहीं, बस ये मेरे फेस पे लगेगा। मतलब मुझे लगता है कि अभी ये ना मेरे ऐसे मुंह पे लगेगा, ओंठों पे लगेगा अजीब सा। तो देखता हूँ, अभी पहले मोटो व्लॉग करने जाते हैं, उसके बाद ही देखते हैं भाई क्या होगा क्या नहीं होगा। तो फटाफट चलते हैं कहीं पे मोटो व्लॉग वगैरह करने, इसको टेस्ट करने बेसिकली चलते हैं। तो या अभी आपको सीधा मोटो व्लॉग पे मिलते हैं। ऑल राइट गाइज, अभी यहाँ से निकलते हैं। बाकी अभी ये थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग रहा है बिकॉज इससे पहले की जो फोम थी ना वो काफ़ी ज़्यादा छोटी थी, इतनी सी, एंड ये तो इतना बड़ा सा मतलब डेड कैट है। तो ये यहाँ ना मेरे लिप्स पे ऐसा टच टाइप का और मेरे फेस पे लग रहा है, तो बहुत अनकंफर्टेबल सा फील हो रहा। बाकी जब मैं इसके साथ यूज हो जाऊँगा ना तो तब ये उतना अनकंफर्टेबल नहीं लगेगा। बाकी जो इसका असली टेस्ट होगा तो वो तो भाई बाहर मोटो व्लॉग में ही पता चलेगा हमें। बाकी निकलते हैं भाई अभी यहाँ से फटाफट। ऑल राइट गाइस, अभी मैं निकल चुका अपने घर से एंड टाइम अभी हो रहा है 11:31। मैंने व्लॉग थोड़ा सा लेट स्टार्ट किया बिकॉज मैं अभी इस माइक के साथ यूज टू हो रहा था यार। इस पर ऐसे फॉल टाइप के है ना, एकदम ऐसे बाल टाइप के, भाई ये फेस पे लग रहा है, ऐसा अजीब टाइप का फील हो रहा है यार। बट ठीक है, बस आवाज़ सही से आ जाए यार। एंड अभी मुझे नहीं पता कि आवाज़ साफ़ आ रही होगी या नहीं आ रही होगी। अभी तो मेरी स्कूटी की स्पीड सही है 30-40, तो अभी अगर मैं फर वगैरह नहीं लगाता तो फिर भी मतलब ठीक ठाक आवाज़ आ जाती। अभी मैं एक ऐसी लोकेशन पे जाऊंगा जहाँ पे मैं 60-70 तक भी जा सकता हूँ, तो वहाँ पे इसका असली टेस्ट होगा यार, वरना नॉर्मल रोड पे तो क्या ही टेस्ट होगा। वैसे यहाँ पे भी अच्छा खासा टेस्ट हो सकता है बिकॉज यहाँ भी अगल बगल गाड़ियाँ जा रही है, हॉर्न बज रहा है, ट्रक्स जा रहे हैं, तो उनकी साउंड भी आएगी। बट जो माइक होता है ना, जो अगर मैंने इस पर फोम लगा दी, ये फर लगा दिया, तो अगर ये काम कर रहा होगा तो इसका मतलब तो ये किसी की भी आवाज़ कैप्चर नहीं कर रहा होगा मेरे अलावा। बट अगर ये काम नहीं कर रहा होगा तो ये सब की आवाज़ कैप्चर कर रहा होगा, स्कूटी की, कार की, मेरी स्कूटी की, और मेरी आवाज़ भी थोड़ा थोड़ा, बट विंड नॉइस भी बहुत ज़्यादा आ रहा होगा। एंड अगर काम कर रहा होगा फिर तो बल्ले बल्ले हो जाएगी अपनी। बाकी अभी तो मैं बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है 20-21 पे, तो इतने में तो ये आई थिंक ईजिली काम कर ही रहा होगा। अभी यहाँ आगे चौक पे जाके मुझे राइट टर्न लेना है, जहाँ मैं यूजुअली हमेशा जाते रहता हूँ। वैसे टॉप स्पीड वगैरह टेस्ट करने तो वहाँ नहीं जाता हूँ, बट वो लोकेशन बहुत ज़्यादा प्यारी, एकदम खाली खाली सी, तो वहाँ इसका असली टेस्ट होगा भाई। बाकी आ गए हम उस वाली लोकेशन पे, यहाँ पे थोड़ा सा ट्रैफिक लगा है भाई। एंड आज मैंने एक्सपेक्ट किया था कि इस वाली रोड पे बिल्कुल भीड़ भाड़ नहीं होगी, तो मैं इजीली से मोटो व्लॉग कर पाऊँगा, अपना माइक टेस्ट कर पाऊँगा। बट आज तो यहाँ कुछ ज़्यादा भीड़ लग रही है भाई मुझे। बाकी थोड़ा सा यहाँ पे मार्केट का एरिया, यहीं पे भीड़ रहती है, आगे तो नहीं रहती है। बाकी अभी मेरे पीछे एक ट्रक आ रहा है तो उसे जाने देता हूँ भाई। अंकल कुछ ज़्यादा जल्दी में लग रहा है मुझे, इधर पी पी करते जा रहे दूर से। एंड गाइस, अभी यहाँ से वाला पैच स्टार्ट हो गया एकदम खाली खाली सा, तो यहाँ से आगे तक मैं अपनी स्कूटी की स्पीड अच्छी खासी मेंटेन करके चलूँगा 50-60, जिससे कि हमें पता चलेगा कि भाई विंड नॉइस अभी भी आ रहा है या नहीं आ रहा, और वॉइस की क्वालिटी कैसी आ रही है फर लगाने के बाद। तो भाई चलो यहाँ से शुरू करते हैं, अभी अपनी स्कूटी की स्पीड थोड़ा सा इंक्रीज़ करते हैं। बाकी मैं अभी कंटिन्यूसली बोलते रहूँगा कि तभी मुझे पता चल पाएगा कि भाई मेरी वॉइस कैप्चर हो रही है या नहीं हो रही, और ज़्यादा मेरे माइक की कैप्चर हो रही है या क्या हो रहा है, मतलब जो भी हो रहा है विंड नॉइस ज़्यादा कैप्चर हो रही है। तो देखते हैं, अभी मेरी स्कूटी की स्पीड है 65। लेट्स सी भाई, अगर इतने में भी सही आ रही होगी तो बहुत अच्छी बात है यार, बिकॉज मैं नॉर्मली इतने पे ही चलता हूँ, 65, 60, 45 इतने पे ही। ये बीच में क्यों खड़े हुए हैं यार, क्या चल रहा है इधर पे? ये छोटा सा ही पैच है ना, तो मुझे जितना भी टेस्ट करना होगा इतने पे ही टेस्ट करना होगा। लेट्स सी भाई, वैसे तो अगर इसमें सही आ रही होगी तो फिर तो मतलब वर्थ इट है ये, और आप लोगों को तो पता चल ही रहा होगा। मैं तो अभी आगे जाके कैमरा पहले निकालूंगा, उसके बाद ही मुझे पता चलेगा कि भाई वॉइस वगैरह क्लियर आ रही है या नहीं आ रही है। एंड इससे पहले वाले व्लॉग में भी मैंने आपको यही वाली लोकेशन दिखाई थी, जो लोग मेरे व्लॉग्स रेगुलरली देखते रहते। ओ भाई गाइस, मोर देखो भाई, जंगली मोर कितना प्यारा लग रहा है यार भाई, रोड पे आया लेजिट। ये देखो अभी भी यहीं पे हो, गोप्रो में तो नहीं दिखेगा, मैं फिर भी जूम कर दूंगा, आगे से थोड़ा पेड़ आ रहे हैं यार, बट लाइक स्टार्टिंग में आपने देख लिया भाई। ये देखो भाई कितना प्यारा लग रहा है, देखो हाय यार कितना ज़्यादा प्यारा भाई, लाइक लीजिट यहाँ पे आया था यार। वो देखो देखो देखो, अभी उस साइड जाएगा ना तो दिख जाएगा।
ये देखो दिख रहा है आपको, अभी तो दिख रहा होगा, मैं जूम कर दूंगा। भाई कितना मस्त सा लग रहा है यार, प्यारा सा। हाय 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 भाई क्या प्यारा यार, लगता है कि आज मेरी किस्मत थोड़ा सा सही है, एकदम ही दिख गया भाई रोड पे। बाकी यहाँ पे कहीं पे अपनी एक लोकेशन ढूंढता हूँ मैं, जहाँ पे मैं अपनी स्कूटी पार्क कर सकूँ। यहीं पे कर देते हैं भाई धीमे धीमे। यहाँ पे थोड़ा सा छाया भी है ना, क्या बात। यहाँ पे लोगों ने कितना वो किया यार, मतलब गंदगी वगैरह, ये देखो भाई, मतलब हद होती है यार लोगों को यहाँ आके, जंगल में आके इतनी अच्छी सी लोकेशन को इतना बर्बाद करना। पता नहीं क्या ही मिलता है भाई लोगों को, कितना कचरा किया यार सच में। बाकी ये रही अपनी प्यारी प्यारी सी स्कूटी। एंड अभी मैं इसकी पहले फुटेज वगैरह चेक करता हूँ भाई, वॉइस कैसी आ रही है। अगर अच्छी आ रही होगी तो फिर तो मज़ा आ जाएगी सच में। सो गाइस फाइनली अभी मैंने इसकी रॉ फुटेज चेक कर लिया है। जब मैं मोटो व्लॉग कर रहा था 50 की स्पीड पे, 60 की स्पीड पे, एंड अभी मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ। जो मैंने एक्सपेक्ट किया था फोम लगा के ऐसा हो जाएगा, मतलब आवाज़ एकदम क्लियर हो जाएगी, मतलब बहुत ज़्यादा खुश हुआ अभी। मतलब 10 रुपये में मेरा काम हो गया यार। और जब मतलब बिना फोम के मैं मतलब मोटो व्लॉग वगैरह कर रहा था ना, मैं आपको एक क्लिप दिखाऊंगा इसके बाद थोड़ा सी। ऑलराइट गाइस अभी मैं निकल चुका अपने घर से, एंड फ्यूल पंप भी आ गया भाई। बट अभी मैं क्या सोच रहा हूँ कि पहले राइड करने चले जाता हूँ, उसके बाद ही फिलअप करवाने आएंगे यार। तो अभी आपको इस वाली क्लिप में पता चल गया होगा कि भाई बिना फोम की आवाज़ कैसी आती है, विंड नॉइज़ कितना ज़्यादा आता है यार। तो इससे पहले वाले व्लॉग में मैंने बिना फोम के किया था ना, तो मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी, मोटर व्लॉग करने का मन भी नहीं कर रहा था यार। बिकॉज मतलब विंड नॉइज़ इतना आता है ना मोटर व्लॉग में, तो मन मतलब बिल्कुल भी नहीं करता है। बाकी अभी मैं इस वाली लोकेशन पर आया था, इस प्यारी सी लोकेशन पर। भाई यहाँ से आगे का व्यू चेक करो यार, आगे में बादल वादल दिख रहे, तो एकदम ऐसे ना सीनरिक व्यू आ रहा है यार, बहुत ज़्यादा प्यारा। ये देखो भाई इतनी प्यारी लोकेशन, एकदम सुनसान सी लोकेशन। बट ऐसा कि अंधेरा नहीं है ना, तो डर वर नहीं लगता है। वैसे मुझे डर तो लगता है थोड़ा बहुत, इतना भी नहीं लगता, बट ठीक है लगता है, डर होना भी चाहिए वैसे। बाकी अभी मैंने अपनी स्कूटी यहाँ पे पार्क की है। एंड जो चीज़ हमें करनी थी, जो चीज़ मुझे करनी थी बेसिकली, एंड जो चीज़ आप लोग देखना चाहते थे कि विंड नॉइज़ कैसे कम करना है, तो वो सब मैंने आपको बता दिया है। तो और ये रबड़ वगैरह आपको कोई भी मतलब कॉस्मेटिक शॉप पे मिल जाएगा, या फिर आप अपनी बहन से, अपने दोस्त से, किसी से भी मांग लेना, वो आपको ईजिली दे देगी, है ना। 10-20 रुपये की तो चीज़ यार कोई भी दे देगा। बाकी सब कुछ मैंने आपको बता दिया, अच्छे से सिलना मिलना। और हाँ, टेपिंग वगैरह मत करना, बिकॉज एक टाइम के बाद, एक मोटो व्लॉग के बाद मुझे पक्का से गारंटी है कि जो इसके टेप की ग्लू होगी ना, वो पक्का से निकल जाएगी। तो भाई ऐसा मतलब टेम्प्रेरी काम मत करना। अगर आपको परमानेंट मोटो व्लॉग में अच्छी आवाज़ चाहिए तो सिलाई कर देना, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, 5-10 मिनट लगते हैं। अगर आपको सिलाई वगैरह नहीं आती है तो मम्मी के पास दे देना, वरना अगर कोई भाई मेरे पास है तो मेरे पास ही दे देना, मैं ही कर दूंगा, आम सी बात है, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पे थोड़ा सा टाइम स्पेंड करता हूँ। यहाँ पीछे से ना मोर की एकदम प्यारी प्यारी सी आवाज़ आ रही है। सो गाइस अभी यहाँ से भी निकलते हैं। यहाँ पे मैंने बस 5-10 मिनट ही वेट किया यार, और ज़्यादा देर रुकने का यहाँ पे कुछ फ़ायदा भी नहीं है। आराम से मैं अपने घर जाता हूँ, उसके बाद एडिटिंग वगैरह करते हैं। यहाँ पे रुका रहा तो फिर मेरा पूरा टाइम वेस्ट हो जाएगा ना। सो चलो भाई, अभी इस प्यारी सी लोकेशन को भी बाय बाय बोलते हैं, एंड प्यारे से मोर को भी बाय बाय बोलते हैं। दिख तो नहीं रहा है बट कोई बात नहीं, होगा तो यहीं अंदर ना। बाकी आप कमेंट करके ज़रूर से बताना यार कि वॉइस वगैरह कैसी आ रही है, फोम लगा के, ये फर लगा के आवाज़ कैसी आ रही है यार। अगर आप लोग कमेंट करोगे ना, फिर मुझे पता चल जाएगा कि हाँ मतलब वर्थ इट था या नहीं था। एंड अभी यहाँ से भी थोड़ा सा स्पीड में खींचता हूँ, फिर देखते हैं भाई वॉइस वगैरह कैसी आ रही है। 65-67, तो भाई पता नहीं आवाज़ वगैरह कैसी आ रही है। वो तो मैं जब घर जाऊंगा, एडिटिंग वगैरह करूंगा, लैपटॉप पे अपनी वीडियोस को कॉपी वगैरह करूंगा, उसके बाद ही मुझे पता चलेगा। एंड वैसे मैंने वॉइस ऑलरेडी चेक कर दी है, बट कैमरे में उतना सही से पता नहीं चल पाता, क्योंकि कैमरे में एकदम छोटा सा स्पीकर होता है ना, तो उससे तो आपको क्या ही सुनाई देगा यार। और अभी मेरे पे इतना टाइम तो था नहीं कि मैं जो अपने फ़ोन में इसका डाटा कॉपी करूँ उसके बाद देखूँ, तो सोचा मैंने कि चलो घर जाके देखेंगे। बाकी अभी यहाँ से एकदम मस्त सा पैच स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे भाई अपनी स्पीड रखेंगे हम अभी 70-80 तक। लेट्स सी हाउ इट गोज़। और वॉइस वगैरह कैसी आती है भाई, 74-75, बस भाई मैक्सिमम मैं इतनी रखूँगा। और अब तो आपको पता चल ही गया होगा भाई वॉइस वगैरह कैसी आ रही है। बाकी वॉइस ज़्यादा नहीं करते हैं, अभी हम अपने मोटर व्लॉग पे ध्यान देते हैं। बाकी एक दिन मैं यहाँ पे पक्का आऊँगा यार अपनी टॉप स्पीड टेस्ट करने। बट यहाँ पे टॉप स्पीड टेस्ट करने के लिए इसलिए भी नहीं है, बिकॉज यहाँ पे काफ़ी सारे डम्प्स हैं, फिर एकदम से मोड़ आ जाता है, गाड़ी वगैरह आ जाती है, और जंगल एरिया भी है ना, मेन चीज़ तो ये है। तो कभी भी यहाँ से जंगली जानवर वगैरह, बंदर वगैरह आ सकते हैं। सो यही रीज़न है जिसकी वजह से मैं यहाँ पे टॉप स्पीड वगैरह टेस्ट नहीं करता हूँ। वरना अगर हाईवे वगैरह रहता तो वहाँ पे तो इजीली टॉप स्पीड वगैरह टेस्ट करते हैं ना, वहाँ पे जंगली जानवर का उतना खतरा वगैरह नहीं रहता है। एंड गाइस अभी यहाँ से मेरा घर बस आने वाला है, तो अभी आपको घर पे जाके मिलते हैं।
ऑलराइट गाइस, अभी मैं घर आ चुका हूँ एंड अभी मैंने वॉइस वगैरह सब कुछ चेक कर दी। मुझे तो भाई क्वालिटी बहुत अच्छी लगी, मतलब पहले के हिसाब से तो बहुत ही अच्छी लग रही है। बाकी आप लोगों को कैसी लग रही है आप कमेंट करके बता सकते हो। एंड अगर आपके कुछ भी डाउट वगैरह होंगे वॉइस से रिलेटेड, मोटो व्लॉगिंग से रिलेटेड या फिर उस फर से रिलेटेड, तो यू कैन कमेंट डाउन और मैं आप सबके आंसर दे दूंगा। सो ओके गाइस, आज के ब्लॉग के लिए बस इतना ही। अगर आपको व्लॉग पसंद आएगा सो प्लीज इधर लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड ऑल्सो कमेंट बिलो फेवरेट पार्ट और एनी क्वेरीज वगैरह। सो तब तक के लिए बाय।